हूँ अपने अभी एक गांव के छोटे से ग्राउंड पर, जहाँ पे इंतज़ार कर रहा हूँ अपने एक दोस्त का, जिसके साथ मैं हर सुबह मॉर्निंग वॉक पे निकलता हूँ। मेरा दोस्त, और इसी के साथ मैं जाऊँगा अभी मॉर्निंग वॉक पे। मैंने कहा था आगे मैं अपना इंट्रोडक्शन दूंगा, तो मेरा नाम है मयंक राज, और हर दिन की तरह आज भी मैं आया हूँ मॉर्निंग वॉक पे। पर आज कुछ नया है कि आज मैं यहाँ पे कैप्चर कर रहा हूँ सारे मोमेंट्स को। और यहाँ पे अभी मैं फ़िलहाल हूँ एक जगह पे जो कि चारों ओर से पेड़ों से घिरी हुई है। तो अभी फ़िलहाल मैं आपको यहाँ के कुछ बेहतरीन नज़ारे दिखाता हूँ, और फिर पार्ट 2 में आपको मिलेंगे। तो बने रहिए इस ब्लॉग में, और चलिए आपको कुछ यहाँ के बेहतरीन नज़ारे दिखाते हैं।